आज मैं आया हूँ चिंदड़ी गांव में और चिंदड़ी गांव में अभी जो कार्यकर्ता है मिले हैं, इनसे मैं पूछना चाहूँगी कि 2023 के चुनाव आ चुके हैं, चुनाव की रणभेरी बज चुकी है, तो आप ओवैसी की विधानसभा से कौन से उम्मीदवार को आप देखना चाहते हैं और कौन सा विकास के आपके हमेशा साथ में रहता है? हम कांग्रेस को देखना चाहते हैं और दिव्याजी मदेरना को, और हमारे गांव और हमारे इलाके क्षेत्र में ओवैसी हमें बहुत काम करवाया है। और हमारे गांव में भी 3-4 PhD ट्यूबवेल भी अभी खुदरी है 2 तो, और आगे भी 2 करवाई है। अच्छा। और बड़ी वाली मीठे पानी का भी आपके टंकियाँ बनी हैं? हाँ, टंकी बनी हुई है। और अभी एक आज भी न्यू दी है, वो भी बोल रहा है इलेक्शन में पहला शुरू करवा कर बनवा दूंगा। अच्छा, टंकी और बनवा रहे हैं? हाँ, आपके तो बहुत मेहरबानी है दिव्या जी की। बहुत काम किया। खैर आगे वास्ते मैं यही चाहूँ क्या सरकार रहे ठीक रहे, दिव्या बोलने करने वास्ते और काम वास्ते बहुत बढ़िया है। हर आदमी कार्यकर्ता की हुने? हाँ, हर आदमी और कड़ो जवो छोटो मोटो सब सीधी बात करे आप रे। अच्छा। सबरी हुणवई करे। अच्छा। ना आदमी है तो कोई सीधो जावे मान मनवार मो काम हो कड़ो भी काम वास जात्रियों भी नो काम हुए। किसान की बात है, मारे एडो कानून बने तो किसान फायदो हुए। एडो कानून कोई बिना जो को फायदे वास्ते हुए, और किसान हर कोई किसान आई चाहे कि भाई सरकार आवे और बढ़िया इलाके में काम करवे, सब वास्ते जनता विकास करवे। किसान क्रेडिट कार्ड है, लोगों बैंक लोन लेवड़ो है, तो किसान कर्जे के माई डूबूड़ा है, तो अगर सरकार पाची रिपीट हुए तो अगर सरकार चाहे तो किसानों को कर्जो भी माफ़ कर सके, और सरकार कर्जो माफ़ भी कर सके। और सरकार है तो ये मुआवजो दिरों ने मास्ते सब पहला हमारा ओवैसी में मुआवजो भी आवे 7 महीने बावड़ी इलाके में पड़े, यूँ सब सुविधा है जो कि बरोबर टाइमो टाइम मिल रही है। और हर कई जातिवाद को आरोप लगावे कि दिव्या जी जाटा को काम करे, आपने क्या लगे? नहीं, 36 कौम रो काम करे, 36 कौम इतनी से कोई जब कोई रो भी काम आज आज तक एडो कौन क्या नहीं करियो, सब रो करे, सब रो काम करे, सब रो विकास करे, सब आ है कौन जाति पक्ष, जाति पक्ष की नहीं है। हमारे गाँव रो महीने मैगवाड़ा ढाणिया 3 है, 3 महीने मांग करी, अब गैल का टंकी नहीं है, ट्यूबवेल नहीं है, टंकी ट्यूबवेल दोनों साथ में करे। अब बिल्कुल, मैं कई जगह जावा ना माने लोग हर जाति का भी मिले कि हमारे दिव्या जी मतलब हर कौम राके बात सब लोग नहीं, सब लोग काम हुणवे करे, आ कौन कोई जाट आटा नहीं है, सब 36 कौम। और ये इलाके में जको बावड़ी सटीक नांदिया धन्नारी अपने हतुंडी चिंदड़ी बाशनी ए पड़े अट भी दिव्या जी रो इस बार क्या अनमोल रही कांग्रेस को? नहीं, इन में सब गाँव में बहुत माहौल बढ़िया रही और सब जनता आई चाहे, और ज्यादातर में विकास भी घणो ही करो, विकास ओवैसी क्षेत्र में करो जो नहीं वोट दे, और विकास भी बढ़िया उड़ा। बिल्कुल, मैं पिछले दिन ओवैसी ग्राम पंचायत में गया, जगह राजपूत है, कई प्रतिनिधि है, कई मेघवाल है, कई बावरी है, तो वह सभी कह रहा है कि हमारे भी काम नहीं, काम 36 को हमरे करो आ नहीं है कि कोई तो कह रहा जाट जाटू क्यों सब रे करो है। मैं क्यों हमारे गाँव में 3 मेघवाल घर बन टंकी ट्यूबवेल सब कराई है, सब सुविधा दी है ना, थोड़ी सबको हमारे काम करो है, 36 को हम हितेश है। बिल्कुल आगे नहीं, बहुत बढ़िया है, सभी वोट दे जने हुई, और बाकी या तो ये सपोर्ट है पूरा इलाके महीने नेड़ गाँव महीने केड़ो करे जे मोल क्या ने अब चुनाव नहीं चुनाव बढ़िया है मोल है जो को। अच्छा, लोगों में कितनी उत्साह है कि भाई दिव्या जी पाचा जीते तो आप लोगों को 36 कौम को काम हुआ है? नहीं, बहुत उत्साह है, बहुत लोग आई चाहे ज्यादातर के भाई हमारी सरकार फाची आवे और हमारो भी सपोर्ट रहे, काम करे, सुनवाई करे। यूँ नहीं नेता जीत्यार बाद में कोई पूछे ही कौन नहीं, जनता ने कौन है कहीं है, यूँ हमरो ही ध्यान रखे, फालतू बात रखे कौन, कोई टिप्पणियाँ करे बाद ध्यान भी कौन देवे छूट कर को यूँ। बिल्कुल हाँ, 36 को हम नाथ लेन पे दादाजी आतो ही काम बढ़िया विकास करावता, लार पिताजी ठीक करे, अबा है तो बहुत ही ठीक करे आ को नहीं, मतलब कहने मतलब मृदा की लार विरासत है जकी दिव्या जी संभाल ले। हाँ, हमारे लिए लोग भरोसा है पीढ़ी दर पीढ़ी संभाल ले। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आज आया हूँ चिन्नड़ी और हतुंडी, इधर जो RK मीडिया के माध्यम से आप लोगों के साथ में हर जनता गरीब किसान दलित की आप तक बात पहुँचाता हूँ। आप ज़्यादा से ज़्यादा RK मीडिया को YouTube को सब्सक्राइब करें और पेज को शेयर करें। आप सब